बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम फ्रेंड खैर खैरियत से होंगे। रियाज हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो मेरे भाई आपको दिखा रहा हूँ आज को बड़ी ज़बरदस्त लाट एक टेडी बकरियों की, जिसमें 30 बकरियाँ टेडी हैं। उड़ते वाला यार 30 बकरियाँ हैं और माशाल्लाह एक बकरा भी है। दूर से ये देख सकते हैं आप, मैं आपको करीब से भी दिखाता हूँ ये, और फ्रंट कैमरे से दिखा रहा हूँ। माशाल्लाह ये हैं बकरियां टोटल 30 और खड़े कान में माशाल्लाह सारी बकरियां। और जो मेरा भाई ख़रीदना चाहे तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। मेरे रब्ता नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। इन नंबरों पे आप हमें कॉल और व्हाट्सअप कर सकते हैं। लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान है। फार्म का नाम बिस्मिल्लाह गोट फार्म है। गूगल मैप्स में भी आप मेरे फार्म की जो है ना लोकेशन ट्रेस कर सकते हैं। तो ये बकरियां मैं आपको फ्रंट कैमरे से दिखा रहा था, तो आप बाइक कैमरे से भी दिखाता हूँ आपको। तो इंशाल्लाह वीडियो मज़ा देगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो सिर्फ लाइक कर देना। बाकी बकरियां आपके सामने है, नीचे उतर गई है ज़मीन में। आपको करीब से दिखाता हूँ फ्रंट। अरे रुकिए जरा, हमारी बात तो सुनिए। इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है। इतने बड़े यूट्यूब पर आप अगली दफा कैसे ढूंढेंगे? तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस कर दे। डरिए मत, ऐसा करना बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। माशाल्लाह ये देखिए मेरे भाई 30 बकरियों का रेवड़, ये वाला यार 30 बकरियों का रेवड़ है। बड़े खूबसूरत और ज़बरदस्त बकरियां हैं सारी बंटवाल माशाल्लाह। ये देखें असल बकरियां हैं। और जो मेरा भाई ख़रीदना चाहे तो लाट आपको पूरी मिल जाएगी इंशाल्लाह 30 बकरियों की। इसमें गब्बन बकरियां भी हैं और नई क्रास भी हैं माशाल्लाह। सारी खाली नहीं है, कोई गब्बन और क्रास हो चुकी हैं सारी। और जो भाई ख़रीदना चाहे तो फ़ौरन रब्ता कर सकता है। तो ये कई बार मैं आपको कह चुका हूँ कि फार्मिंग अगर आपने करनी है तो सिर्फ टेडी बकरी से ही करें फार्मिंग, क्योंकि टेडी बकरी से अगर आप फार्मिंग करना चाहते हैं तो इसमें किसी किस्म का कोई लॉस नहीं है। तमाम बकरियां वैसे भी तो लॉस नहीं देती, लेकिन टेडी बकरी ख़ास कार जो है ना नफ़े में है। तो इसके लिए जो आप पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह 2 गुना आपको ज़्यादा इसमें से मिलेगा। और अगर आप खुद नहीं पाल सकते या तो आपके पास ऐसी जगह नहीं है तो किसी गरीबों को दें बकरियां पालने के लिए, तो उनका भी रोज़ी रोटी बनेगा। आप भी उनसे 50% आप हिस्सा ले सकते हैं। ये सुन्नत रसूल है, किसी गरीब का भी रोज़गार बन जाएगा। अगर आप खुद नहीं पाल सकते तो किसी को हिस्से में भी दे सकते हैं। माशाल्लाह ये 30 बकरियां जो दिखा रहा हूँ मेरे भाई, ये ज़बरदस्त क्वालिटी में हैं, प्योर टेडी में है माशाल्लाह। ये देख सकते हैं कलर देखे इनके एक दूसरे से बढ़ गए हैं। जो बकरा खड़ा है वो हरन का बच्चा है, हरन क्रास इसे कहते हैं। बर्रा भी कहा जाता है और हरन क्रास भी कहा जाता है। और तो यार और हरन क्रास कहा जाता है इसे। बाकी जो है ना तफसीली वीडियो मैं आपको हमेशा वैसे ही दिखाता रहता हूँ। ज़्यादा टाइम नहीं है मुझे लंबी चौड़ी तफसील बताने का, लेकिन आज जो बता रहा हूँ आपको माशाल्लाह मुख्तसर सी बातें हैं। तो फार्मिंग अगर कोई करना चाहता है पूरे पाकिस्तान में, मेरा चैलेंज है कि इस फार्म टेडी बकरी से जो करेंगे फार्मिंग उसको कभी किसी किस्म का कोई लॉस नहीं आएगा। और बाकी भी ऑलरेडी हमने कई दोस्तों को फार्म बना के दिए हुए हैं टेडी बकरियों के हवाले से। उन्होंने टेडी बकरियां रखी हैं, पाल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ज़रूरी नहीं है कि आपने 100 या 200 या 60 या 70 बकरी रखनी है, आप 2 बकरियों से भी फार्मिंग कर सकते हैं। लेकिन जो दोस्त, मैं बार बार इसी वीडियो में कहता रहता हूँ, जो पट्ठे खरीद लेते हैं ना 10,000 की, यार हमने 2 ली है, 12,000 की ले लिए हैं, 12,000 के हिसाब से या 10 के हिसाब से, तो भाईजान वो सिर्फ 2 महीने 4 महीने के अंदर वो ख़त्म हो जाती है, मर जाती हैं। पट्ठे आप किसी किस्म की ना लें। अगर फार्मिंग करनी है तो एक मशवरा लें, एक फार्मर से मशवरा लें कि हम यार कौन सी बकरियां रखें, किस तरह की बकरियां रखें, फिर हमें कामयाबी मिलेगी। तो फिर वो फार्मर जो आपको मशवरा दे वो रखें। आप छोटे छोटे लड़कों से बकरियां 10-12 खरीद लेते हैं, यार हमने फार्म करना है तो ये बड़ी हो जाएंगी, तो इस तरह मेरे भाई इस तरह की माइंड ना बनाएं। अगर जवाई पिछले वापसी भाई इस तरह का माइंड ना बनाएं। आपने खरीदना है तो जहाँ से भी खरीदें, ज़रूरी नहीं है कि आप हमसे खरीदें। सिर्फ उस जगह से आप जानवर खरीदें जहाँ से आपको कोई इंफॉर्मेशन मशवरा दिया जाए और आपको कोई कामयाबी नज़र आए कि यह सही है हमारे लिए बेहतर है। वरना लोग कहते हैं कि 10-12 हज़ार की बकरी मिल जाए बस वो ठीक है, लेकिन फिर आपका भी शौक़ टूट जाता है और आपका पैसा भी ख़त्म हो जाता है, क्योंकि इसमें आपको बचत नहीं होती, बकरियां मर जाती हैं, आप परेशान हो के फार्मिंग करना छोड़ देते हैं। सीधी सीधी बातें आपको बताता हूँ। किसी बात पे अगर आपको कोई बुरा लगे या नाराज़
मत होना मेरे भाई, लेकिन कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दिया करें, ताकि मैं भी आपकी बेहतरी के लिए कुछ बातें कहता रहता हूँ। हमें जो तजुर्बा है जिस बात का, हम जो सीखें वो आपके साथ शेयर करना लाजिम है, हम आपको बता दे रहते हैं पहले। ठीक है मेरे भाई, तो ये बकरियाँ जो दिखाई हैं इनका रेट जो है ना 17,500 रुपये, 17,500 के हिसाब से हम आपको ये बकरियाँ देंगे इंशाअल्लाह। इसी तरह की वीडियो आपको दिखाते रहेंगे। तो ज़िंदगी रही तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम, जज़ाकल्लाह।